नमस्कार दोस्तों। आज की यह कविता समाज में चल रही एक बहस, एक बदलाव और एक सोच को अभिव्यक्त करती है। यह कविता व्यक्ति या विशेष वर्ग के खिलाफ नहीं बल्कि सामाजिक मानसिकता पर विचार करने का प्रयास करती है। आपसे निवेदन है कविता पूरी सुने और कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दें। बसंत की बहार में आरक्षण की ऐसी हवा चली, यूजीसी के एक आदेश ने कई दिलों में मचा दी खलबली। और बटोगे तो कटोगे नारे का समर्थन करने वाले, बटोगे तो कटोगे नारे का समर्थन करने वाले, यूजीसी के एक पेपर से घबरा गए ये बाहुबली। नौकरी पेशा दे छोड़ने को तैयार है, नौकरी पेशा दे छोड़ने को तैयार है, पर अपनी सोच ना बदलेंगे ये महाबली। अब झंडे लेकर कौन चलेगा, अब झंडे लेकर कौन चलेगा, अब झंडे लेकर कौन चलेगा, जयकारे कौन लगाएगा। क्योंकि अब जाग चुका है ओबीसी, क्योंकि अब जाग चुका है ओबीसी। और मुझे मुझे चिंता नहीं है सुदामा की, मुझे चिंता नहीं है सुदामा की, क्योंकि उसको उसकी जगह पहले ही दे दी, क्योंकि उसको उसकी जगह पहले ही दे दी। अब वक्त है उनसे संभलने का, अब वक्त है उनसे संभलने का, जिनकी वजह से बहुजन समाज बहुत झेली। बसंत की बहार में आरक्षण की ऐसी हवा चली, यूजीसी के एक आदेश ने कई दिलों में मचा दी खलबली। इसी तरह सामाजिक कविता सुनने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो कैसी लगी आपको और शेयर जरूर करें। धन्यवाद यहाँ तक सुनने के लिए।